किसान अपने खेत में ढेर सारा पपीते का पेड़ लगाता है और खेत की सिंचाई करता है। कुछ दिन में पपीते के पेड़ में फल लगाते हैं। किसान पपीतों को तोड़कर घर ले जाता है। तभी उसके खेत में जंगल से ढेर सारे भेड़िया आ जाते हैं और पपीतों को खाने लगते हैं और पपीते के पेड़ को उखाड़ कर फेंकने लगते हैं। किसान अपनी झोपड़ी में छिपकर यह सब देख रहा होता है। फिर किसान तुरंत रेस्क्यू टीम की फोन करता है। रेस्क्यू टीम आती है और सभी भेड़ियों को पिंजड़े में बंद करके जेल ले जाती है। किसान फिर भी रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।